الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال النبي صلى الله عليه وسلم الاختصاد في النفقة نصف المعيشة أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعين الكرام अगर दुनिया के वो इंसान जिनका मजहब इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं और रिश्ता नहीं और कुरान शरीफ और अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं, अगर ये लोग दुनिया का रोना रोए, माईशत इकोनॉमिक पॉलिसी का रोना रोए, तो इनका रोना बजा है इसलिए कि आसमानी हिदायतों पर इनका यकीन नहीं, सरवर कौमैन आबाए दो आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत पर इनका भरोसा है। लेकिन जो मुसलमान कौम जिसके ईमान और इस्लाम की बुनियाद कुरान और हदीस पाक है, ये मुसलमान कौम मईशत का रोना रोए, कमाने और रोजगार की फिक्र का रोना रोए, मैं समझता हूं कि उसका ईमान कमजोर हो, कुरान की बाज़ आयतों पर उसका भरोसा है और बाज आयतों पर उसका एतमाद नहीं, बाज हदीसों को मानता है और बाज हदीसों का वो इनकार करता है। जैसे कि यहूदी नसारा का सेवा है, युग्मीनून विवाहिल किताबी वायत कोरून विवाह, जो उनको बात अच्छी लगती तो वो उसको मान लेते और जो बात उनके खिलाफ चलती तो वो उसका इनकार कर देते। ये मुसलमानों में यहूदों नसारा के मिजाज के लाखों लोग हैं, मिजाज की बात आई तो मान लिया और मिजाज के खिलाफ बात आई तो उसे थूक दिया। लेकिन जिस मुसलमान का कलाम पाक की सारी आयतों सारे हुरूफ और सारे जोर जबर पर ईमान है,
سرور کونین آخر دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام باتوں پر ایمان ہے، چاہے اپنی مزاج کے موافق ہو یا اپنی مزاج کے خلاف ہو، عمل میں کوتاہی ہو اور اعتراف ہو کہ باری تعالیٰ نماز نہیں پڑھ رہا ہوں، داڑھی منڈا رہا ہوں، سود کھا رہا ہوں، رشوت کھا رہا ہوں، حرام کا کھا رہا ہوں، لیکن اے اللہ ہر نماز میں تشہد میں درود پاک کے بعد میں اقرار کرتا ہوں اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة من عندك وارحمنی انک انت الغفور الرحیم، مانا کہ داری ملا ہوں، مانا کہ سود خور ہوں، مانا کہ ماں باپ کا نافرمان ہوں، مانا کہ حرام مال کھانے والا ہوں، لیکن اے اللہ خالقات کا پجاری ہونے کی وجہ سے اور شیطان کا عابد ہونے کی وجہ سے یہ غلطیاں ہو رہی ہیں، آج میں کل میں اپنی اصلاح کر لوں گا، اللہ کی ذات سے امید ہے اللہ تعالیٰ موت سے پہلے اسے توبہ کی توفیق نصیب فرمائیں گے۔ لیکن ایک آدمی ہر دھرم ہو، کہ ہندوستان میں ہندو بھی رہتا ہے، انگریز بھی رہتا ہے، عیسائی بھی رہتا ہے، یہ ملا لوگ 1400 سال پہلے کی باتیں بولا کرتے ہیں، اب یہ ہندوستان میں چلے گا کیا؟ یہ صحابہ کا زمانہ ہے، یہ آقا کا زمانہ ہے، یہ قرآن نازل ہونے کا زمانہ ہے، یہ تو ودھان سبھا پارلیمنٹ ہے اور الیکشن ایم ایل اے ایم پی لوک سبھا راجیہ سبھا کا زمانہ ہے، یہ زمانے میں 1400 سال پہلے کی باتیں لا کر ہمارے علماء ہم کو تباہ کر رہے ہیں، برباد کر رہے ہیں، شیڈول کاسٹ بنا رہے ہیں، بیک ورڈ بنا رہے ہیں، بنیاد پرست انگریزی کتا اگر ہمیں کہتا ہے، بجا کہتا ہے ان مولویوں کی وجہ سے، دنیا کسی سے کہیں ترقی کر گئی، انسان کتنا ماڈرن ہو گیا اور یہ داڑھی کے بالوں میں لٹکے ہوئے ہیں اور مسواک کی کاڑی میں لٹکے ہوئے ہیں اور تبدیلی کے دانوں میں پھنسے ہوئے ہیں، ارے سائنس ہے، ٹیکنالوجی ہے، دنیا ہے، مان ہے، دولت ہے، تاج محل ہے، لال قلعہ ہے، واشنگٹن ہے، جاپان ہے، پیرس ہے، یہ دنیا ہے، ناسا ہے، کمپیوٹر ہے، سائنس ہے، اور یہ اسی چیز کے اندر پھنسے ہوئے ہیں اور اسی چیز کے اندر پھنسنے کی تاکید کرتے ہیں، اسی وجہ سے امریکہ ان کو بنیاد پرست کہتا ہے، یعنی دنیا آگے بڑھ رہی ہے اور یہ مکے کی طرف 1400 سال پیچھے جانا چاہتے ہیں، یہ مدینہ منورہ کی طرف 1400 سال پیچھے جانا چاہتے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ کو کائنات میں سب سے زیادہ جو پسندیدہ ہستی اور سب سے زیادہ جو محبوب ہستی ہے کون سی ہستی ہے، جسے اپنے بھی مانتے ہیں، پرائے بھی مانتے ہیں، سرور کونین آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے، پورے پیغمبروں میں، پورے اولیاء میں، نبیوں میں، رسولوں میں، فرشتوں میں آپ سے زیادہ کوئی پسندیدہ ہستی اللہ کے یہاں نہیں ہے، اللہ نے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ چاہیں احد کا پہاڑ سونا بنا کر آپ کو دے دیا جائے، زمین آسمان کے خزانے آپ کے قدموں کے اندر ڈال دیے جائیں، آپ چاہیں جو چاہیں گے وہ آپ کو ہوگا، اور بطور نمونہ کے آپ کے ہاتھوں سے اللہ نے کچھ قریب میں دکھائے، آپ نے اشارہ فرمایا چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے، آپ نے اپنے پھوک کا ذرہ، لعاب مبارک دہن کا ذرہ آپ نے کھارے پانی میں ڈالا، وہ پانی دنیا کے شہر سے زیادہ مٹھا ہو گیا، آپ نے ایک لوٹے میں جس کو ایک آدمی وضو نہیں کر سکتا تھا، اس لوٹے کے کم پانی میں اپنی انگلیوں کو چر کیا تو بہتی ندی ہو گئی، سارا قافلہ وضو کیا، غسل کیا اور سیر ہو کر پانی جنت سے بہترین پانی لیا، جو چاہتے تھے ہو سکتا تھا، ہر شوہر کو اپنی بیوی سے پیار ہے، ہر شوہر کو
लाड़ है, हर कौर ये चाहता है कि मैं अपनी बीवी के मोहब्बत का रूप दूं, जिसे आकाश की सूरत का इल्म नहीं, जिसे कुरान की बातों पर भरोसा नहीं, हदीस की बातों पर ईमान नहीं, वो दुनिया के कुत्तों की नकल करता है। वो सिनम में काम करने वाले जानियों और बदकारों की जिंदगी को अपनाना चाहता है। वो देखता है कि ड्रामे में शौहर अपनी बीवी को सोने से तोड़ता है, चांदी से तोड़ता है, कीमती कपड़े पहनवाता है, पार्कों की सैर करवाता है, हनीमून के लिए प्यारी बरतानिया और दुनिया की बेहतरीन जगहों के अंदर ले जाकर हनीमून बनाता है। मुसलमानों, तुम्हारी निगाह मक्के की तरफ जाने के बजाय, तुम्हारी निगाह मदीनतुल मुनव्वरा की तरफ जाने के बजाय, तुम्हारी निगाह अम्मी आयशा सिद्दीका के घराने पर जाने के बजाय, तुम्हारी निगाह ज़हन फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के दौलत कदे पर जाने के बजाय, आखिर क्या हो गया कि तुमने अम्मी आयशा के दर को बंद कर दिया। बीवी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर की खिड़कियों को बंद कर क्या आज के नमूने के लिए तुम्हें रंगिया चाहिए? फिल्म में काम करने वाली हराम जादियां चाहिए? हराम खाकर हराम के बच्चे जन्मने वाली औरतें और मर्द तुम्हारे लिए नमूना बन गए? कब से अम्मी आयशा की जिंदगी में तुम मुख निकालने लगे? कब से बहन फातिमा के घर में तुम्हें आए नजर आने लगा? मेरे रब की कसम, मेरे अल्लाह की कसम, कायनात में कोई शहर अपनी बीवी से इस दर्जे मोहब्बत नहीं करता होगा, इस दर्जे मोहब्बत नहीं करता होगा जितना मेरे और आपके आका कायनात के मौला जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी अम्मी आयशा से मोहब्बत किया करते थे। इसलिए हमारी बीवी को हमारे माँ ने पसंद किया होगा, हमारी बीवी को हमने शादी से पहले नौ किया होगा, मोहब्बत किया होगा, और हमारी हमारा जो निकाह है वो लव अरेंज मैरिज होगा, यानी मोहब्बत का निकाह होगा। लोगों, हमारी बीवियों को हमारी दादी ने, हमारे दादे ने, नाना ने, नानी ने, माँ ने, बाप ने, भाभियों ने, बहनों ने पसंद किया होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं हमारी अम्मी आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के दिल में मोहब्बत और उनकी मोहब्बत मेरे महबूब सल्लम के कंड में न दादा ने किया, न नानी ने किया, न माँ ने किया, न बाप ने किया, न दोस्तों ने किया, बल्कि हैरत करेंगे अल्लाह ने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम के खाब में अम्मी आयशा की झलक दिखाकर, तस्वीर दिखाकर फरमाया ये सबसे ज्यादा तुम्हारी चहती बीवी होगी, इसके खून के कतरे कतरे में हमने तुम्हारी मोहब्बत को डाल दिया और तुम्हारे दिल की गहराइयों में हमने उसकी मोहब्बत को डाल दिया। ऐसी मोहब्बत जैसे आका ने हमारी अम्मी आयशा से की है, मेरे अल्लाह की कसम, मेरे रब की कसम, जलालत की कसम, कोई शहर कायनात का कितना बड़ा करोड़पति क्यों ना हो, जमीन आसमान के खजानों का मालिक क्यों ना हो, बिरला टाटा के खजानों का मालिक क्यों ना हो, आका की अम्मी आयशा से जो मोहब्बत है उसने की सुनने बल्कि पैर के चप्पल के धूल की मिसाल हजारों लैला मजनू मिलकर, हजारों सीनी पर हाथ मिलकर उसकी मिसाल पेश नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। आका ने खुद फरमाया खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिही वाना खैरुकुम लिअहली, तुमने का बेहतरीन इंसान वो है जो अपने अहल अयाल के साथ अच्छा सलूक करे, मोहब्बत का सलूक करे, शफ़क़त का सलूक करे। और आका ने यह भी फरमा दिया लोगो आधा हो जाओ, नग्न इंसानी जब तक मर्द अपनी औरतों से निकाह करते रहेंगे, शौहर बनते रहेंगे, औरतें बीवियां बनती रहेंगी, कायनात में कोई जोड़ा मियां बीवी का इधर ये मोहब्बत नहीं कर पाएगा जितना के मैंने तुम्हारी अम्मा जान आयशा से दिल लगाया है और मोहब्बत की है। और क्यों ना हो, जब इल्जाम लगता है हमारी बीवियों पर और जब तोहमतें लगती हैं हमारी माँ और बहनों पर, बेटियों पर,
दुनिया के लायरों का सहारा हम लेते हैं, दुनिया के एडवोकेट का सहारा हम लेते हैं और खानदानी रिश्तेदारों का सहारा हम लेते हैं। लेकिन जब हमारी अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर मुनाफिकों ने तोहमत लगाई, आपकी इज्जत, आपकी इज्जत और आपकी पाक दामनी पर चढ़ा किया, मेरा रब जमीन को बोलने की ताकत दे सकता था, गहवारे को बोलने की ताकत दे सकता था, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर तोहमत लगी, अल्लाह तबारक ताला ने एक बच्ची से बुलवाया और हजरत मूसा की इज्जत का सबूत दिलवाया, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर इल्जाम लगा तो अभी देश के अंदर बच्चे थे, फिर मरियम ने उनका एहसास नकल किया गया, आला इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल-किताब वजअलनी नबिया। लोगों, हजरत मरियम पर तुम इल्जाम लगाते हो, नहीं, हजरत मरियम पाकीज़ा है, ताहिरा है, मुतहरा है, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, अल्लाह ने कुदरत के कैदने से मुझे पैदा किया है, हिंदाब के पैदा किया है, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, अल्लाह मुझे किताब से नवाजा है, अल्लाह ने मुझे नबूवत और रिसालत से सरफराज किया है। मेरा अल्लाह किसी बच्चे से पहलवा सकता था, किसी दरख्त से जुबान दे सकता था, किसी पत्थर से जुबान दे सकता था, किसी जानवर से खुर्बत गोलाई दे सकता था, चांद सिर्फ की तरह कह सकता था, सितारे चिल्ला चिल्ला कर कह सकते थे, फिर की महक ये बता सकती थी कि अम्मी आयशा पाकीज़ा है, ताहिरा है, मुतहरा है, लेकिन अल्लाह को अम्मी जान आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शान को बुलंद करना था, अजमत को बुलंद करना था, इसलिए के महबूब की अजमत बुलंद थी, इसलिए के अल्लाह के सही से बंदे का मकाम बुलंद था, तो उनकी बीवी अम्मा आयशा सिद्दीका का ये मकाम बुलंद बताने के लिए अल्लाह ने जमीन आसमान चांद सितारे और सदर हजर से गवाही नहीं दिलवाई, बल्कि अल्लाह ने अपनी ऐसी अजली किताब, एक ऐसी हमेशा रहने वाली किताब जो तमाम किताबों की सरदार है, जो तमाम कलामों का बादशाह है, जिब्रील अमीन को भेज कर इसके अंदर आयत को सबक कर कियामत तक के लिए कोई कलाम पाक का पढ़ने वाला इस वक्त तक कलाम पाक को मुकम्मल नहीं कर पाएगा, इस वक्त तक उसकी तिलावत मुकम्मल नहीं होगी जब तक कि वो अपनी अम्मी जान आयशा सिद्दीका की बरात का ऐलान नहीं कहकर कलाम पाक की सूरह नूर की आयत तिलावत जब तक नहीं करेगा कि अल कबीसा अल कबीसूना अल कबीसा वत्तय्यिबात अल तय्यिबीना वत्तय्यिबूना अल तय्यिबात। पाकीज़ा मर्द पाकीज़ा औरतों के लिए, पाकीज़ा औरतें पाकीज़ा मर्द के लिए जब तक ये आयत तिलावत नहीं करेगा अल्लाह की कसम का कलाम मुकम्मल नहीं होगा। ये मकाम है जाना इधर देखा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का, इतना प्यार करते होंगे, और कोई मर्द अपनी बीवी से प्यार करे, होटल में खाना खाता है, बेगम याद आती है, आधा खाया आधा पार्सल करवा लिया, सफर में गया, बीवी आंखों में फिरने लगी, किसी साड़ी पर नजर डाली, किसी सोने चांदी के मान पर नजर डाला और कहीं बंगले पर नजर डाला, कहा ऐसा बंगला बनाकर मैं अपनी बीवी को दूंगा, ऐसी जमीन खरीद कर मैं अपनी बीवी को दूंगा, ऐसे माल और ऐसे कपड़े मैं अपनी बेगम साहिबा को पहनाऊंगा। मेरे अल्लाह की कसम, कायनात के तमाम शोहरों की मोहब्बत अपनी बीवियों से एक तरफ, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अम्मीजान आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से एक तरफ, ये मोहब्बत गालिब आ जाएगी और ये मोहब्बत पनपेगी, ये मोहब्बत दुनिया में भी, ये मोहब्बत आलम बरज़ख में भी, ये मोहब्बत आलम क़ियामत में भी। वो दुनिया के जोरों के गुलामों अपनी बीवियों को सोने और चांदी से तोड़ने वाले और उनको खुश करने के लिए न हलाल न हराम न जायज न नाजायज की फिक्र करने वाले, अल्लाह से नाता तोड़ कर बीवियों की पूजा करने वाले, नबी के दिल को दुखा कर बीवियों की इबादत करने वाले, काबे के तवाफ को टुकड़ा कर बीवी के दिल चक्कर काटने वाले, आका को अपनी बीवी अम्मा आयशा से जो मोहब्बत है, अम्मा आयशा से जो मोहब्बत है, इसकी मिसाल दुनिया के किसी जेड़े में नहीं मिल सकती।
آقا نے ایک مرتبہ امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے بلایا اور بلا کر عرض کیا کہ بیوی، کیا تم اس دنیا میں جیسے میرے ساتھ محبت بھرے ثبوت کے ساتھ رہتی ہو؟ کیا تم چاہتی ہو حوض کوثر میں یہ محبت باقی رہے؟ کیا تم چاہتی ہو کہ جب سورج ایک ہاتھ کے برابر میدان محشر میں ہمارے سروں کے اوپر رہے کہ وہاں بھی یہ محبت باقی رہے؟ کیا تم چاہتی ہو کہ جنت میں یہ جوڑا سدا بہار رہے؟ کون بیوی یہ نہیں چاہے گی کہ اپنے محبوب شوہر کے پاس جنت میں بسیرا نہ کرے؟ کون عورت نہیں چاہے گی کہ جنت کے محلوں میں اپنے چہیتے شوہر کے ساتھ زندگی نہیں گزارے گی؟ کھول کر کان کھول کر، بلکہ کان اگر بند بھی ہو، دل کی، دماغ کی، عقل مندی کی، انسانیت کی، آقا کے امت ہونے کی کھڑکیاں کھول کر سنو، میرے آقا وہ قدموں کے نیچے احد کا پہاڑ سونا بننے والا یہی جان امی عائشہ کو دیکھ سکتے تھے، سونے سے تول سکتے تھے، چاندی سے تول سکتے تھے، اتنی دولت دیتے، اتنی دولت دیتے، اتنا مال دیتے، اتنے بنگلے دیتے، جنت شرما جاتی، خدا کے قدرت کے خزانے آپ کے دیے ہوئے عطایا پر، خدایا پر، نئے رب کی قسم عرش کے خزانے شرما جاتے، لیکن کیا نقطۂ کیمیا دیا میرے محبوب نے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نہ کر، فرمایا بی بی عائشہ ایسی محبت اگر تم حوض کوثر کے ساتھ چاہتی ہو اور جنت میں چاہتی ہو، تمہیں تین کام کرنے پڑیں گے، اگر تم نے تین کام کر لیے تم نے محبت کا حق ادا کر دیا، اگر تم نے تین کام نہیں کیے تو جنت میں تمہارا میرا ملنا کوئی گارنٹی نہیں اور کوئی ضمانت والی بات نہیں۔ تین کام کیا تھے؟ فرمایا عائشہ جو کپڑا تم پہنتی ہو جب تک وہ پرانا نہ ہو جائے اور پیمن نہ لگے دوسرا کپڑا نہ پہننا۔ عائشہ تم مالدارو امیر عورتوں کی صحبت اختیار نہ کرنا، یہ کبر والی صدقات قارون سامان کی عورتیں ہوا کرتی ہیں، یہ تمہیں ساری بازار میں یہ ڈیزائن آ گیا، بازار میں یہ فیشن آ گیا، بازار میں ایسا ٹائپ اور کس برقع آ گیا کہ جس سے اگلا پچھلا تمام جغرافیا کرمزا وغیرہ نظر آتی ہے، اور خدا شوہر اپنی بیوی کو یہ دے دیا، گفٹ دے دیا، برتھ ڈے میں دے دیا، شادی کی سالگرہ میں دے دیا، بچوں کی پیدائش کے موقع پر دے دیا، منہ دیکھ کر دے دیا، یہ گلی گندی دنیا کی تجارت عورتیں تمہارے دل میں آخرت کی محبت ابال کر دنیا کی محبت کو پیدا کر دیں گی، تمہارے پیون لگے کپڑوں پر تانے کٹیں گی اور تمہیں گری ہوئی نگاہ سے دیکھیں گی۔ عائشہ بیوی تم ان امیر عورتوں کی صحبت کو اختیار نہ کرنا اور ان کی جو ہے ساتھ اتنا بیٹھنا نہیں۔ پہلی وسیعت آپ نے کی کپڑا میلا ہو جائے اور پیون لگ جائے، پرانا ہو جائے، نئے کپڑوں کے چکر میں زندگی کے بنانے میں فکر نہ کرنا۔ تیسری وسیعت کی محبت کی نہ کی، اگر آپ کی عورت آپ کو آپ کے کمانے کی وجہ سے محبت کرتی ہے، وہ آپ سے نہیں آپ کی دولت سے ہی کرتی ہے، آپ کی بیوی آپ سے اس لیے محبت کرتی ہے کہ اس کا من چاہا مکان آپ بنا رہے ہو، اس کے من چاہے کپڑے آپ لا کر دے رہے ہیں، اس کے من چاہے زیورات آپ لا کر قدموں میں لٹا رہے ہیں، سرے بازار آپ رسوا ہو رہے ہیں، لوگ آپ کو دور 20 کہہ رہے ہیں، چار کمیز کہہ رہے ہیں، مکار کہہ رہے ہیں، دباغات کہہ رہے ہیں، منافق کہہ رہے ہیں، صحابہ دین کے خاطر گالیاں سنتے تھے، میرے محبوب کو دین کے خاطر راستے میں کاٹے ڈالے گئے، راستے کے اندر کیچڑ ڈالا گیا، حرم محترم کے صحن کے اندر خون کی اوجھڑی ڈالی گئی، شاہد کہا گیا، صاحب کہا گیا، مجنون کہا گیا، کاہن کہا گیا، یہ دین کی نسبت سے اے آقا ہم شرمندہ ہیں، اے آقا معاف کرنا، آج آپ کی امت اگر گالیاں سہ رہی ہے، آپ کی امت آج اگر آزمائش کے مرحلے سے گزر رہی ہے، پران جل رہا ہے، اس لیے نہیں اور بائیں بہنوں کی آبرو رک رہی ہے، اس لیے نہیں پروین
इब्तदाइया की लगाम जहन नहीं कट रही है, इसलिए नहीं बाबरी मस्जिद के मिंबर महराब के अंदर मूर्ति लग गई, इसलिए नहीं फलस्तीन के निहत्ते बच्चों पर इसराइल कुत्ते बमबारी कर रहे हैं, इसलिए नहीं बल्कि इसलिए आम से आंसू का पतला निकलता है कि बेगम के पेट में दर्द हो रहा है, बेगम के सर में दर्द हो रहा है। आज इनको विद करने के लिए ईसा की टोपी मूसा पर जो मुहावरा है, यहां से कर्ज लिया वहां कुछ दे दिया, वहां से कुछ कर दिया वहां दे दिया, लोन ले लिया, इलाका छोड़ दिया, नाम बदल दिया, मजहब बदल दिया। आया था आपको गालियां पड़ती थी अल्लाह को राजी करने के खातिर, और आपकी उम्मत जिसके लिए आपने अपने नवासों को शहीद कर दिया, जिसके लिए आपने अपने पेट पर दोगे पत्थर बांधे, जिसके लिए आपने साइफ की सरजमीन के अंदर अपने जिस्म को लोहे लहान किया, और जिसके लिए करबला का बर मैदान बसा हुआ, करबला का मारिका मारक वजूद में आया, जिसके लिए सातारियों ने इस उम्मत के सरों के बड़े बड़े मीनारों को तारूफ किया, जिसके लिए इराक के समंदरों को मुसलमानों के खून और मुसलमानों के कुतुबखानों से किया और सुर्ख कर दिया गया, और जिसके लिए बदर हुसैन और अहद का मारिका दिल आया, आहा माफ करना। आज ये उम्मत दुनिया की कुटिया बन चुकी है, जोरू की गुलाम हो चुकी है, औलाद का पेशाब का खाना साफ करना, उनके जूतों पर बूटों पर तालीफ देना, उनकी टाई और उनके यूनिफॉर्म पर आयरन करना, आज आपकी उम्मत का मकसद हो चुका है। इनको कुछ करने के लिए हलाल हराम जाए ना जाए कुछ भी कोई भी फिक्र नहीं मुंह मारती जा रही है। हम आयशा से मोहब्बत की कहा गुरबत इख्तियार करो, पैमंद के कपड़े पहनो और अमीरों के सहबत इख्तियार ना करो। तीसरी चीज आपने फरमाई आयशा सामान्य जिंदगी इतना रखो जितना घोर सवार मुसाफिर अपने जिंदा रहने के लिए कोई चीज लेकर जाता है। तो घोर सवार क्या क्या ले जाता है, बहुत बड़ी फ्रिज, एसी, बड़े बड़े पंखे, कालीन और इतने जूते, इतने जूते कि मौत के बाद से लेकर कियामत के उठने तक इसके सर पर पड़ते रहे, कियामत आ जाएगी मगर जूते खत्म नहीं होंगे। मैचिंग ड्रेस चाहिए, मैचिंग अंडरवेयर चाहिए, मैचिंग बॉडी चाहिए और कंधन चाहिए। मैच इतना होगा इतना होगा कि जहन्नम की आग और नदी से मैच करते हुए इस जहन्नम के जाने तक जूते पड़ेंगे। एक अपने बीवी के जूतों से इनके डालिए, आपकी जिंदगी के लम्हे खत्म हो जाएंगे। लेकिन उनमें जरूरी कपड़ों की बर्तनों की कोई देखता हुआ जा रहा है, जब को तीन गिलास ले लो और जब को तीन बहे जग ले लो, सुना ले लो, दुनिया ये कब पता लगता है। आदमी जब घर बदलता है, ओनर कहता है तुम्हारा वक्त हो चुका, हमारे बच्चे की शादी है, हमारी बेटी अमेरिका से आ रही है, उसे घर की जरूरत है, घर बदलिए। अब तक में जाता है, एक लोग गया, दो लोग गया, आने फरमाया बीवी आयशा अगर जन्नत में तुम्हें मेरे साथ रहना है, इतना सामान्य जिंदगी लो जितना एक घोर सवार जिंदा रहने के लिए लेता है। कितना है हमारे घर में सामान्य जिंदगी, और कियामत में क्या जवाब देंगे। हर वक्त यही सिखवा, दौलत की कमी, माल की कमी, क्या करने से माल बढ़ेगा, क्या करने से दौलत बढ़ेगी, क्या करने से बंगले के मालिक बनेंगे, क्या करने से इनको तक कार आएगी, क्या करने से हम रायल जिंदगी गुजार पाएंगे। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, हमें दुनिया में अच्छा रख यानी मालदार रख, सुबह में एक जोड़ा, दोपहर में एक जोड़ा, शाम में एक जोड़ा। वो हमारे फारूक रजी अल्लाह तआला जिनके बारे में मेरे मौला मेरे आका कायनात के सरदार सैयद हिंद सैयद हिंद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया और कहा लौकान बादी नबी काला उमर, अल्लाह के यहाँ उमर का इतना बड़ा मकाम है, इतना बड़ा दर्जा है कि अगर नबूवत का दरवाजा खुला रहता उमर मेरे बाद नबी बनाया जाता,
मेराज में गए तो जन्नत के अंदर एक महल देखा। आका समझने लगे इतना खूबसूरत महल और इतना कीमती महल और मोतियों से ज्यादा चमकदार महल और दूध से ज्यादा सफेद महल कायनात में सबसे बड़ी कैफियत अल्लाह ने मुझे बनाया है, शायद ये महल मेरा होगा। आका ये समझ रहे थे। जबकीर के सफर जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम से पूछा, जिब्रील ये किसका मकान है, ये किसकी मंजिल है? जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आपके गुलाम उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला, वो उमर जिसका बाजार में कफन आने से पहले जन्नत में महल तामीर हो चुका था, वो उमर जिसका मौता के गुस्ल के पानी गर्म होने से पहले जन्नत के अंदर महल तामीर हो चुका था। जो अमीर उल-मोमिनीन और खलीफतुल मुस्लिमीन होता है, मस्जिद की नमाज की इमामत वही किया करता है, हमलों की इमामत के साथ नमाज की इमामत वही किया करता है। एक मरतबा डेढ़ बजे मिसाल के तौर पर जहर की नमाज को खड़ा होना है, 35 हो गए इमाम साहब नहीं आए, 40 हो गए इमाम साहब नहीं आ गए, 2:15 हो गए इमाम साहब नहीं आए, 2 के करीब वही मुत्तकी कमरा था, हुजरा था, वक्का अमीर उल-मोमिनीन जिससे शैतान घर्राया करता था, कातिल का पेशाब फटा हो जाया करता था, यहूदे नसारा थर थर कांपा करते थे। जिस गली से गुजर जाते आज उस गली को शैतान तलाक़े मुग़ल्लक़ा 3 मरतबा तलाक देकर भाग जाया करता था, जिनकी खुशबू सूंघ कर शैतान के पेशाब के कतर निकल जाया करते थे। आज ये अमीर उल-मोमिनीन आधा पौना घंटे के बाद नमाज पढ़ाने के लिए आता है, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, मेरे दोस्त सहाबा माफ करना, आज मैं मुसल्ले में आने में ताखीर हो गई, तुम्हारे अमीर उल-मोमिनीन के जिस्म पर सिर्फ एक डेरा था और सब था कि वो डेरा गंदा हो चुका है, तो फिर मैंने जो उसको धोया सूखने तक पहनने के लिए तुम्हारे अमीर उल-मोमिनीन और खलीफा उल-मुस्लिमीन के पास दूसरा डेरा है। ऐसी जिंदगी गुजारी और ऐसी तरबियत की सरवर कौनैन आखा ए दो आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी दुनिया से पर्दा फरमा रहे थे। सहाबी बड़े मुअज्जम थे, सहाबी बड़े मुअज्जम शख्सियत थे। फरमाते हैं हजरत माविया हजरत माज रजी अल्लाह तआला, मैं गया और कहने लगा कि तुम मौत से डर कर रहे हो और तुम्हें जन्नत की तलब नहीं थी, तुम्हें होरों से ऊंचा करने का शौक नहीं। तो सहाबी थे हजरत तलहा ने बार की रजी अल्लाह तआला, कहने लगे ना तो मुझे मौत का डर है, दिन रात मैं मौत का इंतजार किया करता था और दिन रात मैं जन्नत की तरफ घूर घूर कर देखता कि कब मैं इस जन्नत में कदम रखूंगा, कब होरे ऊनों से निकाह होगा और कब मैं बहती नहरों के अंदर होता रहूंगा। ना तो मुझे मौत का डर है, ना तो मुझे बीवी बच्चों के टूटने का डर है, ना तो मुझे जो है इस दुनिया के टूटने का गम है। हजरत मुआज रजी अल्लाह तआला ने पूछा, माजिद की का या सलमान, ऐ सलमान किस चीज ने तुम्हें रुलाया? हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, मैं मौत के बाद आका से जब मुलाकात करूंगा तो क्या मुझे खाऊंगा। मुझे याद है एक मरतबा मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे बुलाया और फरमाया कि सलमान दुनिया में जिंदा रहना है इतना सामान रखना जितना कि घोर सवार जिंदगी गुजारने के लिए रखा करता है। मुझे वादा फरमाया, मेरे हाथ पर आपने हाथ रखकर मुझे वसीयत की, मैं क्या जवाब दूंगा जैसे दुनिया भरी पड़ी है। हजरत माज रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि जब हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला ने कहा कि आप दुनिया में मुबतला हो गए और दुनिया का बहुत सारा ताजो सामान मौत के वक्त छोड़कर जा रहे हैं, जिनको ये भ्रम सताया जा रहा है कि मरने के बाद आकाए आलम का संगम से मैदान महशर में मुलाकात होगी और आका पूछे लिए सलमान मैंने तुम्हें वसीयत की थी कि घोर सवार की जिंदगी के लिए जितना सामान चाहिए इससे ज्यादा सामान तुमने क्यों जमा किया? हजरत सलमान से निंदा थे, हजरत माफ फरमाते थे कि मैं ये सोचने लगा कि लाखों के दीनार होंगे जो हम होंगे, हजारों के बर्तन होंगे, हजारों लाखों की बीवी की
تالیاں اور زر زیور ہوگا، زمینات ہوں گے۔ حضرت سلمان کے انتقال کے بعد ان کے ترکے کو شمار کیا گیا، ان کے میراث کو دیکھا گیا۔ حضرت سلمان کے میراث میں 3 لوٹے تھے، ایک برتن تھا جس میں آپ کپڑے دھویا کرتے تھے، ایک برتن تھا جس میں سوکھی روٹی کے ٹکڑے ڈال کر شوربا ڈال کر پیا کرتے تھے، ایک تیسرا برتن تھا جس سے وضو کیا کرتے تھے۔ اے سلمان، 3 لوٹے کپڑا دھونے کا لوٹا، روٹی کے تیسرے ٹکڑے پانی میں بھگو کر کھانے کا لوٹا، اور وضو کا لوٹا، یہ چیزیں دنیا نظر آئی۔ جو ہیکٹر زمینوں کے مالک ہے، جن کا ہر جان کے اندر کھاتا ہے، جن کے بیویوں کے سر دیور کا کوئی شمار نہیں، جن کا جینا، جن کا مرنا، جن کا اٹھنا، جن کا بیٹھنا، مال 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 دولت اللہ سے متقاطر حتی مرتب المقابر۔ اے سلمان، 3 لوٹے پر تجھے رونا آیا، 3 لوٹے پر تیرا چہرے میں داڑھی تر بتر ہو گئی کہ تو دنیا چھوڑ کر جا رہا ہے۔ حضرت باعث فرماتے ہیں ان 3 لوٹوں کے علاوہ 40 یا 45 درہم کے اس زمانے کا روپیہ تھا۔ وہ کہتے ہیں، راوی بیان کرتے ہیں، اس زمانے کے ایک وقت کے کھانا حضرت سلمان کے تلکے میں لے آیا کرتا تھا۔ سلمان، تجھے دنیا پر 3 لوٹے ہوئے رونا آیا، سلمان تجھے ایک وقت کے کھانا رکھنے پر رونا آیا۔ اگلی نسلوں کے پیٹوں کی فکر، میرے بچے، میرے بچوں کے بچے، یہ بنگلے میں رہیں گے، یہ زمین پر رہیں گے، یہ دکان میں رہیں گے، یہ مکان میں رہیں گے۔ اللہ، ہم کیسے آقا کو یہ دکھائیں گے؟ حضرت سلمان کی نگاہ میں 3 لوٹے اگر دنیا ہو گئی تو یہ سب جو ہے، ہمارے کپڑے، ہمارے لتے، یہ میٹنگ کے جوتے، یہ برتھ ڈے منانا، یہ شادی کی سالگرہ منانا، یہ گھر کی ٹھنڈک منانا، اور یہ پلا پلا رسمیں منانا، لاکھوں کروڑوں شادی بیاہ کے رسموں کے اندر اتنی سامان سے لے کر مرد مسلم تک، دنیا تک، اور ایسٹ ویسٹ نارتھ ساؤتھ اور امپورٹ ایکسپورٹ، ہر قسم کے کھانے رکھنا، کر یہ دنیا میں ہے۔ حضرت سلمان، ہمارے پرانے کی محفل کو دیکھ لیتے، حضرت سلمان ہمارے قریب 4 ہوٹل کی دعوت کا نظارہ کر لیتے، حضرت سلمان ہمارے گھر کی ٹھنڈک کی دعوت کا نظارہ کر لیتے، حضرت سلمان ہماری گودریج الماری کو کھولتے اور دھڑا در کپڑے گرتے، حضرت سلمان بینکوں کے اندر رکھے ہوئے خزانے کو دیکھ لیتے، خدر جانے آپ کیا کہتے۔ 3 لوٹوں پر رونا آیا، سلمان ہمیں معاف کرنا، زندگی میں مان مانتے مانتے ہماری زبان آج تک نہیں چلی، لیکن کبھی اپنی زندگی پر رونا نہیں آیا، اپنے مال پر رونا نہیں آیا، اپنی دولت پر رونا نہیں آیا۔ کیوں روئیں گے؟ جتنا ملا کم ہے، حلیم مزید، حلیم مزید، یہ ملے تو وہ ملے تو وہ ملے تو وہ۔ اگر کرائے کا مکان ملا، خاص مکان ملا، اپارٹمنٹ کی فکر، اپارٹمنٹ ملا، کئی اکڑ زمینوں کی فکر، کئی اکڑ زمین ملے، اس میں باغات کی فکر، اگر باغات ملے تو سارے ملک میں جگہ لینے کی فکر، اور لیتے دنیا کے پجاریوں، اب تو چاند پر زمینیں بک ہو رہی ہیں، اب تو ستاروں پر زمینیں بک ہو رہی ہیں، اپنے دیر دست کی زمین قدر کی فکر نہیں، چاندوں پر زمینیں بک کرو، اور ستاروں پر، اتاروں پر، زمین کے زمین پر، مستری پر، اور سمندر کی گہرائیوں میں گھر بنانے کی فکر کرو۔ تمہیں کل کی فکر نہیں، تمہیں آنے والے لمحے کی فکر نہیں، تمہیں وہ اندر کے ساتھ جو باہر آئے گی، اور باہر کے ساتھ جو اندر جائے گی، کیا خدا محمد دے پائے گا، اس کی فکر نہیں۔ اما عائشہ کو وصیت کی آقا نے، آ فرمایا، عائشہ اگر تم مجھے میرے پاس جنت میں رہنا چاہتی ہو، اتنا سامان رکھو جتنا کہ ایک گھوڑ سوار کی زندگی کے لیے رکھتا ہے۔ اب ساری زندگی آپ نے اس پر عمل کر کے بتایا۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے عرض کیا، اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم، قیصر و کسرا کے بچنے والے ایسے زندگی گزارتے ہیں، اور آپ کی بیٹی، آپ کی نور نظر، آپ کے لب کے گزر، آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک، اتنی اتنی ہاتھوں پر گھر کے چڑھ چکے ہیں، روتے روتے آپ جو ہے چہرے پر بال پچک چکے ہیں، اور ایسے معلوم ہوتا ہے کہ پانی نے اپنا راستہ بنا لیا ہے، اور یہاں حسن بتاتے ہیں، یہاں حسین بتاتے ہیں، یہاں حضرت علی آپ کے داماد، اور ہمارے شہر کی آمدنی کم ہے،
اے مولا اے میرے ابا کائنات کو بھر بھر کر وادیاں بھر بھر کر مٹانے والے اپنی بیٹی کی طرف نظر کرم کی دیے. آقا نے کہا دنیا کے دنیا والوں کے لیے ہے بیٹی, دنیا دنیا کے پجاریوں کے لیے ہے بیٹی, آج تمہیں ہم دیتے ہیں تینتیس مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لینا, تینتیس مرتبہ الحمدللہ پڑھ لینا اور چونتیس مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لینا. بیٹی یہ زمین آسمان کے خزانوں سے بہتر دولت ہے. نہ صرف کہا اپنے گھرانوں میں پریکٹیکل طور پر عملی طور پر یہ زندگی گزروا کر آقا نے بتایا زندگی بیٹی کی ہو تو فاطمہ کی طرح, زندگی بیوی کی ہو تو حضرت خدیجہ اور حضرت زینب اور بیوی عائشہ سے دیکھا رہی اللہ ہو تعالیٰ نہ. آج اگر ہم پوچھے مسلمانوں سے اولیاء کی کسی خاتون سے کیا جنت میں تم آقا کے ساتھ رہنا چاہتی ہو, کیا تم قادر بھائی وکیل بھائی وزیر بھائی تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت کے محل میں رہنا چاہتے ہو, ہاتھ اٹھائیں گے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بلند کریں گے اور یہاں سجدے مار کر جا کر وہاں ترازو کو پہلے مار کر ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون, وہاں پر ویل للمطففین تباہی بربادی ان لوگوں کے لیے جو لاکھ تیل کے اندر کمی کرتے ہیں, ملاوٹ کیا کرتے ہیں, میٹر غلط کیا کرتے ہیں, لوگوں کو دھوکہ دیا کرتے ہیں اور ڈپلیکیٹ مال کو ورجنل مال بتایا کرتے ہیں, کپڑا کم ماپ کر زیادہ ماپ بتایا کرتے ہیں, تیل کم ماپ کر زیادہ تیل بتایا کرتے ہیں, ٹیلی فون بوتھ کے اندر میٹر کے اندر ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں, الیکٹریسٹی بورڈ کے اندر پاس جو ہے ایڈجسٹ کرتے ہیں, پانی چوری کر لیتے ہیں. اللہ نے کہا ویلن للمطففین, تمنا کیا میرے محبوب کے ساتھ میں جنت میں ساتھ رہوں گا. اور آقا نے کہا عائشہ بے پناہ محبت ہے ہمیں تم سے اور تمہیں ہم سے, اگر تمہیں جنت میں ساتھ رہنا ہوگا قبر میں اور عالم برزخ میں ساتھ رہنا ہوگا محشر میں ساتھ رہنا ہوگا تو دنیا کی طرف سے ساتھ کرنا بھی تمہیں گوارا نہ ہوگا, دنیا کی طرف نگاہ اٹھانا بھی گوارا نہ ہوگا. یہاں کہو ایسے منڈی ہلائیں گے سارے جانور منڈی ہلاتے ہوئے شرمندہ, یہاں آمنا سچا منا اور جائیں گے بیوی کے پاس, جائیں گے مار کے پاس, جائیں گے دولت کے پاس, جائیں گے یہ دنیا ہے ہی بار لگوا یہ کرے گے تو ہوتا کیا, اس کے بغیر دنیا چلتی کیا. مولوی بول رہا ہے ہمارا پیٹ کیسا بھرنا, ہمارے بچوں کی شادیاں کیسے ہونا, حضرت بیوی فاطمہ کی شادی نہیں ہوئی, حضرت عائشہ کی شادی نہیں ہوئی, سوالات صحابہ نے اپنے بچوں کا بیاہ نہیں کیا, کیا اولیاء اکرام نے اپنا نکاح نہیں کیا, اپنے بچوں کا نکاح نہیں کیا. ارے گناہ سے بچنا, حرام سے بچنا, حرام کے کھلے سے بھی بچا کر بیٹھے. ایک مرتبہ سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سفر کرتے جا رہے تھے, راستے کے اندر بڑی سخت گرمی اور بڑی سخت دھوپ آ رہی تھی, تو آپ کے ساتھیوں نے ایک دیوار کے کھاؤں میں پنا لے لی اور کھاؤں میں جانے لگے. حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اس کڑاکے کی دھوپ میں لو میں تکی ہوئی آگ جانے لگے, فرمایا دوستوں نے حضرت آئیے دیوار کی چھاؤں لے لیجیے, فرمایا کہ یہ جس آدمی کے مکان کی دیوار ہے وہ آدمی مجھ سے قرض لے چکا ہے اور میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور آپ کا ارشاد میں نے سنا, من جر قرض نفع فہو ربا, جو قرض کسی نفع کو کھینچے وہ سود ہے, میں نے اسے قرض دے رکھا ہے, اگر اس کے دیوار کا سایہ بطور نفع کو نہیں لوں گا تو میں نہیں چاہتا کہ سود سے سود سود کا سایہ بھی مجھے ملے. زندگیاں گزاری نہیں گزاری, مولوی کہتا ہے لو نہ لو ہمارا مکان کیسے رہے گا, مکان تم قارون اور قداد اور حامان کے محل کی طرح بننا چاہو, تمہیں وہی آئی تھی, تمہیں آسمان سے کوئی حکم آیا تھا اور تمہیں تمہارے ہاتھ قارون میں بتایا تھا. اللہ عائشہ کا مکان اتنا چھوٹا تھا, اسی کچے مکان میں یہ جنتی خاتون زندگی گزار کر چلی گئی. نماز بھی پڑھے اور اما عائشہ بیٹی بھی رہے, یہ بھی ہو سکتا تھا. راوی کو پوچھا گیا پھر محبوب کا سلم
कैसे सजदा किया करते थे, फरमाते हैं राजी कि जब सजदे में जाते बड़ा हाथ से इशारा कर देते, अम्मा आयशा बैठ जाती आप सजदा कर लेते, फिर कयाम में जाते तो अम्मा आयशा सो जाया करती थी। कच्चे मकान में रहकर सच्ची जिंदगी गुजार कर एक जन्म की खातून दुनिया वालों को बताकर चली गई कि जिंदगी गुजारने के ये भी धर्म है, जिंदगी गुजारने के ये भी नमूने हैं। सिंधी ऑटोमेटिक मशीन और ऑटोमेटिक मिक्सी और पूरा इलेक्ट्रॉनिक घराना बना दिया और इसके बाद भी गुलामी का सबक पाठ अभी तेरा खत्म नहीं हुआ, रोना रोता है, फिर कमाई कम है, ये है वो है। मैंने बताया था अभी के पास में आका ने फरमाया तनबुल ऐनी फरीजतुन अला कुल मुस्लिमिन व मुस्लिमा, हर मुसलमान मर्द और औरत पर इल्म का हासिल करना फर्ज है। ये इल्म क्या नाम लिया हदीस ने कि कुरान का इल्म, हदीस का इल्म, फिके का इल्म, तसव्वुफ का इल्म, फतवे का इल्म, इल्म कलाम का इल्म, सियासत का इल्म, मुआशरत का इल्म, नबी की मक्की जिंदगी का इल्म, नबी की मदनी जिंदगी का इल्म, नबी की जंगी जिंदगी का इल्म, नबी के कायदाना जिंदगी का इल्म, नबी के मजलूमाना जिंदगी का इल्म, लिबास का इल्म, बैतुल खला जाने आने के आदाब कोई जिक्र नहीं किया। कहा तलबुल इल्म फरीज़ा, इल्म का हासिल करना फर्ज है हर मुसलमान मर्द पर, हर मुसलमान औरत पर। उलमा ने कहा जरूरियात जिंदगी का इल्म हर मुसलमान पर फर्ज है, वजू जरूरियात जिंदगी, अजान जरूरियात जिंदगी, कलाम पाक की तिलावत जरूरियात जिंदगी, और नमाज के तौर तरीके ये नहीं कि आया और जिधर भी हाथ मुंडे तक हाथ गए, सीने तक हाथ गए और ऊपर हैंड सब हाथ कर लिया, जब फर्ज है हर मुसलमान पर। या और बात है तो कुत्तों की तरह जिंदगी गुजार, जानवरों चमारों ताकियों और मित्रों की तरह जिंदगी गुजार, तो मुजाहिदों को दहशतगर्द कहना, तो सहाबा के तरीके को और इंस्ट्रक्टिव कहना, तो अम्मा आयशा फतेहतुल कुबरा ज़ैनब उम्मे सलमा उम्मे हानी के लिबास को और इंस्ट्रक्टिव कुछ भी कहना। लेकिन हदीस ने कहा मुसलमान होने के नाते बुनियादी ईमानियात का एक हर मुसलमान पर फर्ज है, वजू है, नमाज है, रोजा है, तिलावत है, जिक्र है, और मर्द है बीवी के साथ क्या सलूक करे, ये जाने बगैर शादी करना सही नहीं, और औलाद की तरबियत का ही जाने बगैर औलाद का पैदा करना जो है सही नहीं। वला तक्तुलु औलादकुम खशियत इल्लाह, कलामे पाक में अल्लाह ने फरमाया तुम अपने बच्चों को पैसों की तंगी के डर से, रोजी के तंगी के डर से कत्ल ना करो। मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह ताला कब्र रहमत है, आपकी कब्र मुबारक पर नाज़िल फरमाए, एक से बच्चों को कत्ल करना नजबंदी फैमिली प्लानिंग, जिसको तमाम उलमा बयान करते हैं कि नजबंदी करना, फैमिली प्लानिंग करना, और हमारे सहजाने के बाद बच्चे को, बच्ची को, हमल को गिराना गोलियों के जरिए से, सर्जरी के जरिए से, दवाइयों के जरिए से, कहा कि कलाम पाक की आयत के दायरे में आता है वला तक्तुलु औलादकुम, तुम अपने बच्चों को कत्ल ना करो। ये बात समझ में आती है कि आदमी हमल को गिराता है या हमारी सहमने से रोकता है, ये बच्चों का कत्ल है। ए अल्लाह अहमद अली लाहौरी की कब्र पर करोड़ों रहमत नाज़िल फरमा, उन्हें हाकिमों ने हमारे दिल और दिमाग की खिड़की को खोल दिया। हजरत मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं एक मुराद तो वो है जो जमहूर मुफस्सिरीन किराम ने बयान किया कि हमल को रोकना या हमल के बाद बच्चे को ताकीद करना, वे जब तक औलाद है और बच्चों को कत्ल करना है और बच्चों को मारना है, ये तर्जुमा तो काफिर भी समझ ले, ये तर्जुमा तो मुनाफिक भी समझ ले, ये तर्जुमा तो गैर मुस्लिम भी समझ ले, ये तर्जुमा आलिम और जाहिल को समझ ले। हजरत मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे असल में कत्ल औलाद से मुराद ये है कि मुसलमान बच्चे को पैदा करे और बच्चे को मुसलमान ना बनाए। यह आदमी कुत्ते और बिल्ली और कुंवर के पीड़ों की तरह बच्चों को जन्म देता है। हम अंग्रेजी कॉन्वेंटों के अंदर अंग्रेजी सिलेबस पढ़ाकर उन्हें आदि चड्डी पहनाकर सयुक्त सिखाता है, इतना
اسلامی تشدد ان کے دلوں سے ختم کرتا ہے، اسلامی شاعر کا احترام ان کے دلوں سے ختم کرتا ہے۔ اے احمد علی لاہوری، اس پر کریم السلام کہ تم نے سچ کہا، تم نے سچ کہا کہ کتے اور عمر کے پیروں میں، اور اس مسلمان کی اولاد جسے وضو کا طریقہ معلوم نہیں، جسے نماز کا طریقہ معلوم نہیں، تم نے سچ کہا کہ ودا سب تم کا اولاد تم خشر اللہ میں یہ بھی آتا ہے کہ اولاد کو چلے لیکن اولاد کو دین کی بنیادی ضروریات نہ بتائے، لڑکیاں پیدا کرے لیکن لڑکی کو یہ نہ بتائے ساس کے ساتھ کیا سلوک، نرم کے ساتھ کیا سلوک، بھاوت کے ساتھ کیا سلوک، شوہر کے ساتھ کیا سلوک، مہمان اپنے آئے مہمان شوہر کی طرف سے آئے کیا سلوک کرنا چاہیے۔ کہا مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ نے، سرما رات کا فریضہ ہے، حکومت مر رہی ہے، مر رہی ہے، سکھ ایجوکیشن کہ بیوی اپنے شوہر سے کیسے ملے، شوہر اپنی بیوی سے کیسے ملے، ایڈس کے وائرس اگر شوہر کو آ جائے کیسے سے بچاؤ کا سواروں کو، اب تو بتاتے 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 شرمگاہ بتا دیا، اب بنا بتائیں گے، ازوک بتائیں گے، مباشرت بتائیں گے، یہ حرام زادے کنڈوم وغیرہ کا ایڈ بتاتے بتاتے اب انہوں نے کلم کلا طور پر شکتی اور گندی تصویروں کو دکھا دیا۔ اگر دنیا کے کتوں کو دنیا کے جسم کی اتنی فکر ہے، مسلمانوں اور آپ کو مسلمان بنانے کی فکر کیا تمہیں نہیں ہے؟ سب کا احمد علی لاہوری نے جو فکر نہ کرے اور جو اپنی اولاد کو مسلمان نہ بتائے، گویا تلوار لے کر فری لے کر وہ اپنی اولاد کے گلے پر فری چلا رہا ہے اور اپنی اولاد کو وہ قتل کر رہا ہے۔ یہ بنیادی علم ہے۔ سلام العلمی فریضہ اللہ کل مسلم و مسلمہ، بیوی کو اتنا ہی ہونا چاہیے، کمائی مقدر ہے، کمائی ہاتھ پیر مارنے سے نہیں آتی، کمائی سمجھ ہے نیچے سر اوپر پاگڑی کرنے سے نہیں آتی، جتنی کمائی اللہ نے تقدیر میں لکھی، جتنا دانا لکھا، جتنا پانی لکھا، کتنے دنیا میں بے وقوف ہیں، ان پڑھ ہیں، انگوٹا چھاپ ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ خزانے کا خزانہ دیا ہے۔ تمل ناڈو کا انجینئر جو مر گیا، نہ علی پاتا ہے، نہ یہ بی سی ڈی، نہ تمل، ایک نظر نہیں آتا، دنیا بھر کے خزانوں کا مالک تھا اور اپنے علاقے کا وزیر اعلیٰ تھا، ہزاروں لاکھوں فوج ملٹری کا وہ مالک تھا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے، عقل والوں کو محروم کر دے اور دیوانوں کو اللہ تبارک تعالیٰ دے دے، یہ تو مقدرات ہیں۔ بیوی کو شوہر ایسا ملا کہ جس کی آمدنی کم ہے، میرے اللہ کی قسم یہ شوہر حرام کی طرف قدم نہیں اٹھائے گا، یہ شوہر برائی کی طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھے گا۔ اللہ نے بیوی کی نگاہوں میں اور بیوی کی زبان میں، بیوی کے چہرے میں وہ تاثیر دی ہے، وہ خناق دیا ہے، وہ شوہر کا پہلو دیا ہے کہ شوہر کمانے کے لیے نہیں جائے، شوہر حرام کی طرف یہ قدم اٹھتے بڑھے، بیوی اس حرام کی طرف بڑھتے ہوئے قدموں پر اپنی محبت کی ایک بھیڑیا ڈال کر اسے کھینچ کر وہ جنت کی طرف لے جا سکتی ہے۔ وہ یوں کہے، ہم چوکے پر صبر کر سکتے ہیں، ہم بھوکے رہ سکتے ہیں، ہم روزے رکھ لیں گے، ہم پیون لگے کپڑے پہنیں گے، ہم سارا بیوی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی زندگی گزار لیں گے، ہم عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھرانے کو نمونہ بنا لیں گے، حضرت سلمان فارسی کی دنیا کو ہم اپنا لیں گے۔ میرے رقیب کے جلالت کی قسم، یہ جو بیماریاں، یہ جو ہارٹ اٹیک، یہ بی پی، یہ شوگر، میں نے بتایا ایک تو یہ ہے کہ موروثی آتا ہے، یا تو خاندان سے آتا ہے، یا بد امتیازی کی وجہ سے کہ آدمی پرہیز نہیں کیا، اس نے بچن نہیں کھا رہا ہے، گلام پر گلام بد پرہیز نہیں کر رہا ہے۔ اور ایک تیسری اہم وجہ یہ ہے کہ آج کے ڈاکٹر، آج کی سائنس اور ٹیکنالوجی اور سب کا علم اور میڈیکل کا ایک فارمولا یہ بھی ہے، ان میں بھی ہے کہ پریشانیوں سے شوگر بھی آ سکتی ہے، پریشانیوں سے بی پی بھی آ سکتا ہے، پریشانیوں سے ہارٹ بھی آ سکتا ہے۔ دنیا کے قانون کا خزانہ لا کر بیوی کے قدموں میں ڈالا، وہ ہیرو نا ابھی تم کیا لاتے ہو، میرا باپ مجھے ایسے کھانا کرتا تھا، میرا بھائی مجھے اس کے اندر ایسے پیسے دیا کرتا تھا، ایسی زندگی سے تو کتے کی زندگی بہتر ہے، ایسی زندگی سے جانور کی زندگی بہتر، جس کی نگاہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرہ عائشہ کی طرف نہ ہو اور جس
جس کی نگاہ بہن فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس امیر گھرانے کی طرف نہ ہو، وہ جوڑوں کا غلام بن کر، وہ جوڑوں کا نٹو بن کر، وہ جوڑوں کا جو ہے بن کر وہ اپنے آخرت سوار کرے گا، لٹائے گا لٹائے گا لٹائے گا، گالیاں سنے گا، بتاؤ لوگوں کے تھپڑ کھائے گا، جہاں والوں کے الٹیمیٹم سنے گا، عدالت کے کٹہرے میں کھڑا ہو جائے گا۔ اور یہ خاتون محترمہ ہیں، حلیم مزید یہ کیا بھی گھر، یہ کیا بیت الخلا، یہ کیا بیڈروم، وہ پلنگ لاؤ، وہ اس طرح لاؤ۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک وقت ایران وغیرہ کا آیا خواتین کا، اور اس نے آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو کائنات کے بادشاہ ہیں، کائنات کے سردار ہیں، پوچھا اماں بتاؤ آپ کا دربار کہاں ہے، آپ کا تخت کار کہاں ہے، آپ کا بستر کہاں ہے؟ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ جو ہے آپ کا تخت کار ہے، یہ آپ کا دربار ہے، اور یہ جو ساتھ ہے جس کو دوہرا کر دیا جاتا ہے گرمیوں میں اور سردیوں میں اکہرا کر دیا جاتا ہے، ایک پر آپ لیٹ جاتے ہیں اور دوسرا آپ اوڑھ لیتے ہیں۔ ہماری کا فرماتی ہے اس ایران کے وقت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، ہمارے محبوب کبھی طرح آئے تھے کہ سونے پر آپ کے جسم تھر اور دھرے پر جائیں اور نشانات پر جائیں، خالی اور مخمل کا ایک ٹکڑا آپ کو دے دیا کہ میرے محبوب اگر رات کے اندر کھیلے اس بسترے پر اٹھا دیا جائے، رات میں آخا تکلیف لائے، تحجد وغیرہ معمولات کے بعد آرام کرنے کے لیے کہاں آئل کا ہمارا جنتی جس طرح کاٹ کہاں گیا، اور یہ مقبلی جہنم کا اس طرح کہاں سے آ گیا؟ آپ کالان اور قیمتی تکیے اور گاؤں تکیے اور بڑے بڑے نرم گدے نہیں، ایک قالین کا ٹکڑا تھا، ایک مقبل کی تیری تھی جس کو بچھا دیا گیا۔ فرمایا آقائے عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ دنیا والوں کو دنیا مبارک، ہمیں تو یہ تاج کا جنتی جس طرح کی دنیا بدلنے کی کافی، یہ تربیت میرے محبوب نے فرمائی۔ ہم عائشہ اس پر راضی تھی، حضرت فاطمہ اس سے خوش تھی، حضرت زینب، حضرت رقیہ، حضرت صفیہ مکہ المکرمہ کے امیر ترین گھرانوں میں، بڑے بڑے بزنس گئے نہیں کے گھرانوں میں آپ کا شمار، بڑے تجار کے گھروں میں آپ، لیکن آقا سے نکاحو کیسے زندگی گزاری، نبوت کے بعد آپ کی زندگی کیسے تھی؟ میں اسی لیے عنوان لگایا عورت مرد کے لیے آگے حیات بھی ہے، اور یہی عورت مرد کے لیے موت کا پیغام بھی ہے۔ کسی کو اگر یہ موافق مل گئی، حرام کی طرف قدم بڑھانے سے روکنے والی مل گئی، کائنات کی سب سے بڑی دولت اسے نصیب ہو گئی، اور کسی کو دنیا کی تجارت مالکی عورت اسے مل گئی، اور اپنی محبت کی ہتھیلیوں میں جکڑ کر اس کا ریموٹ اپنے ساتھ رکھ کر اسے نچانے والی نچیا بن گئی، اور نچانے والی یہ جو ہے ڈائریکٹر بن گئی۔ میرے اللہ کی قسم، میرے رب کی قسم، صبح یہ دیکھتا ہوگا، خوشی مناتا ہوگا، اے اللہ اس بیٹا گرو کا غلام نہیں بنایا مجھے، صبح تو بنا دیا، کتا بھی اللہ کا شکر ادا کرتا ہوگا۔ آپ کہیں گے کہ میں نے بہت رجوع کر دیا، انسان تو اشرف المخلوقات ہے، سور تو سور ہے اور کتا تو کتا ہے۔ ہاں آقا نے فرمایا اے عورتوں اپنی شوہروں کی قدر کیا کرو، اپنے اور اے عورتوں اپنے شوہر کی تعظیم کیا کرو، ان کی خدمت کیا کرو، اس لیے کہ میں نے جہنم کے اندر تمہاری تعداد کو بہت زیادہ دیکھا ہے۔ راضی بیان کرتے ہیں آپ سے پوچھا گیا اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کتنی عورتوں میں کتنی عورتیں جہنم میں گئی، مجھے پوچھے تو میں کیا کہوں گا، سب دیوی کے غلام میں یہ دودھ کا دھلا، آپ سے پوچھے تو آپ کہیں گے میں محبت کرتا ہوں، جو اس کی غلامی پوری نہ کرتا ہوں، یہ تم شام کتے بن کر تم جو ہے دودھ دھلا رہے ہو، اور یہ صبح شام ہر اسبت بنا کر جو بھوٹا دے رہے، یہ محبت ہے صاحب، اللہ کی محبت ہر جوڑے میں نصیب کرے، تمہیں مبارک ہو یہ غلام۔ اما عائشہ فرماتی ہے کہ آپ تہجد پڑھنے کے بعد میرے پاس میرے بسترے میں بیٹھ کر ریفریشمنٹ کے لیے، طبیعت کے اندر ایک مزاج پیدا کرنے کے لیے، آدمی ایک ڈیوٹی میں لگا ہوا ہے، صبح شام ڈیوٹی، صبح شام ڈیوٹی، صبح شام ڈیوٹی، صبح شام ڈیوٹی، اب تھک گیا، تین دن ہفتہ بھر ایک چھٹی لیا، کشمیر کی وادی میں گیا،
कन्याकुमारी गया, समंदर के साहिल गया, सब तबीयत अब बदल जाती है। सारी रात इबादत करने के बाद, उम्र की रोने के बाद और आंसू बहाने के बाद तबीयत मेरी साथ लाने के लिए वो जमाने के अंदर तो ये जो है कॉफी डे नहीं था और वो जमाने के अंदर पिकनिक अड्डे नहीं थे। आका को कायनात में सबसे ज्यादा जो दिल को तुरंत मिला करता था और दिल को मतलब आती लगा करती थी वो कायनात का खजाना अम्मा आई तक फरमाते मेरे साथ बात किया करते थे, मुस्कुराया करते थे, मुझे पानी पिलाकर वो पीन कर जिस जगह मेरे होठ लगते थे उस जगह पे मेरे महबूब पानी पिया करते थे, कभी मेरे मुंह का निवाला छीन लिया करते थे, अपने मुंह का निवाला मुझे दे दिया करते थे। तबीयत में निकास पैदा होती हजरत सैयदना बिलाल हब्शी रजी अल्लाह तआला अन्हु जब तमाम पे फजर का वक्त आता और कहते नमाज नींद से बेहतर है, आ जाओ नमाज की तरफ, आ जाओ खैर की तरफ, मैं आपके चेहरे को बदला हुआ पाती, मैं पहचान नहीं सकती थी कि ये वो वही महबूब है जो इससे पहले मेरे साथ सुलूक किया करता था। रब की निदा आती, खुदा का बुलावा आता, आपका चेहरे अंदर बदल जाया करता था। मोहब्बत की खुदा का हक मार कर नहीं, जान दी लेकिन अल्लाह रसूल को नाराज कर नहीं, किसी का दिल झुका कर नहीं, किसी का हक दबा कर नहीं। आप नहीं करेंगे तो गली का कुत्ता मोहब्बत करेगा, आप अपनी बीवी का हक नहीं अदा करेंगे तो क्या खानदान के मत रहम अदा करेंगे। ये काम मना किया लेकिन मोहब्बत की वो समी और मोहब्बत का वो बागर जो अम्मा आयशा ने कहा ऐसे करते थे ऐसे करते थे मालूम होता था आप नहीं मैं नहीं, लेकिन जब हजरत सैयदना बिलाल हब्शी बुलाते आपका चेहरा देखता देखती ही पता लगता है यही वो मेरे महबूब है जो इससे पहले मेरे साथ सुलूक किया करते थे। ये मोहब्बत का निराला अंदाज है जो उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नमूना है। गुलामी करोगे जान देनी पड़ेगी, जान धोखे में आ जाएगी, वो टेंशन देगी, वो तकलीफें देगी, खुद मुकद्दर है रोजी। आज अल्लाह ने मेरे लिए देखू 65 रुपए 30 पैसे फरिश्तों के जरिए से अल्लाह ने लिखे, अल्लाह ने तब्दील में आज का लिखा देखू 65 रुपए 30 पैसे। अब बेगम ने तकाजा लगा दिया 350 रुपए का 500 रुपए का, सात जमीनों को पहले तलों कर दो और सात आसमान को मैं सात जमीनों को आसमान पर कर दो और समंदर में आग लगा दो और पहाड़ों को धोते फिरो, मेरे अल्लाह की कसम मेरे रब की लिखी हुई तकदीर में एक मक्खी के आम के फलक के बराबर भी कोई फर्क नहीं आएगा। अब खा बखा टेंशन, मेरी बीवी ने यह तकाजा लगाया और इसने फोन किया अभी आते आते सुना होटल से बुलाती ले आना, सुना कपड़ा ले आना, बच्ची के लिए सुना टेन ले आना, सुना डाला ले आना। ये बर्बाद करने वाली है ये मौत। अब उसका टेंशन बढ़ा, उसका बीपी बढ़ा, उसे जो है तबीयत के अंदर फर्क आने लगा। अब ये बढ़ते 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 जवान मिले जिसे अल्लाह ने फरमाया अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन अमरी इमरातिन तुसय्यिबुनी क़ब्ल अल-मौत। ए अल्लाह मैं ऐसी क़ब्ल अल-मौत ऐसी औरत से पना मांगता हूँ जो औरत मुझे वक्त से पहले बुरा होने से पहले बुरा कर देती, ऐसे काम लगाती है, ऐसे जिम्मेदारियां देती है। घर के बर्तन साफ करना मर्द का नाम है, झाड़ू देना अजी काम वाली को लाकर करो या खुद करो, हम हाथ नहीं लगाएंगे। मीन साहिबा हम रूम के घराने के हैं, रॉयल फैमिली के हैं, तुमने हमें नहीं मार कर निकाह किया, तुम हमें नाजिम में ले जाकर बिना कर हराम का मिथला पेट में डालकर नर्सिंग होम के अंदर हमें जलाकर निधन का किया है तुमने, तुम्हें भुगतना पड़ेगा, तुमने जोड़े की रकम ले रखी है, तुमने दहेज ले रखा है, तुमने मेरे बाप से जो है मकान और कार और सवारी की चाबी ले चुकी है, ले चुके हैं तुम, तुम्हें भुगतना पड़ेगा, भुगतो, तुमने किया है उसको पाओ। और अगर औरत को औरत की जगह रखते आपा से पूछा गया जहन्नम में औरतें कितनी ज्यादा, मैंने कहा हर कोई ये कहेगा अल्लाह का फजल के हमारी जरूरत है। असल में हमने बुराइयों से मुसीबतों से मुसालहत करनी है, कॉम्प्रोमाइज कर लिया है, जो झूठे मारती है ठीक है माँ तेरा फर्ज है मेरा सर देना, हजाम के दुकान में जाकर
हजाम के कर देना हमारी जिम्मेदारी। सर अकलाकर रखेंगे, हजाम के कहने के मुताबिक नहीं चुकाएंगे तो सर कट सकता है एक तरह से, और दाई मिलाने वालों की गाल कट सकती है। हजाम दाएं झुकाने गए दाएं झुकाना, बाएं झुकाने गए बाएं झुकाना, नीचे करने के लिए तो आपने जोरू से सांप्रदायिक कर लिया है, आपने मुसालहत कर ली है गुलामी के लिए, और जिसने मुसालहत कर ली हो और जिसने एग्रीमेंट कर लिया हो उसे क्या पता कि बीवी की लज्जत क्या है, उसे क्या पता कि मेरे महबूब ने कहा कि दुनिया में तीन चीजों से मेरी आंखों को ठंडक, उनमें से एक चीज ये है कि औरतों से बीवियों से मैं लज्जत पाया करता हूं, उस लज्जत का इसे काम पता। तो गुलामी के लिए पैदा हुआ और गुलामी से मुसालहत कर लिया और गुलामी के साथ उसे एग्रीमेंट कर लिया, कॉम्प्रोमाइज हो गया, ठीक है मैं कपड़े धोऊंगा, मैं पाखाना साफ करूंगा, मैं तेरे सौदा ला कर दूंगा, बाहर की कुत्ते की तरह पिटूंगा और घर में बिल्ली की तरह नरम रहूंगा, आपने कर लिया तो शरीयत की जिम्मेदारी। आखा से पूछा गया कितनी औरतों में कितनी औरतें जहन्नम के अंदर जाएंगी, आखा ने फरमाया कान खोल कर सुनो, हर मर्द अपनी बीवी की तारीफ में कतीबे करने वाला, जितना बीवी के कतीबे गाता है मां के कतीबे गाएगा तो जन्नत में चला जाएगा, बाप के कतीबे गाएगा, आलिम और औलिया के कतीबे गाएगा, नबी की शान में जरूर पड़ेगा जन्नत में चला जाएगा। आखा ने फरमाया हर 100 औरतों में 99 औरतें जहन्नम में जाएंगी और 1 औरत जन्नत में जाएगी। पूछा रावी ने कि सहाबा किराम ने पूछा अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों 99 औरतें? इब्न हिब्बान की रिवायत है औरतों को डाउन करने के लिए, और तुम अगर अपनी बीवियों के गुलाम हो तो मेरे पेट में मुर्गियां टूट रही हैं और अंगारे भड़क कर मैं तुम्हारी जेरू की गुलामी से आजाद कराने के लिए झूठी रिवायत का सवाल आ रहा नहीं। इब्न हिब्बान की रिवायत है और किताब के अंदर ये रिवायत मौजूद है कि आपने फरमाया हर 100 औरतों में 1 औरत जन्नत और 99 औरतें जहन्नम। अब मैं इन्हें कहूं मेरी बीवी अच्छी, आप भी कहे आपकी बीवी अच्छी, फलां कहे फलां की बीवी अच्छी, तो आसान जो कहा ये 99 कौन है आगे, हर ये कहे वो ये मेरी दो, हर ये कहो जन्नति मेरी दो, क्या हुई मां की क्या हिम्मत करती है और मैं उसकी क्या गुलामी कर, अरे गुलामी कुत्ते की करेंगे वो भी तुम बुलाएगा, बंदर की करो शेर की करो वो तुम्हारी गुलामी करेगा, ये तो तुम्हारी हिम्मत के लिए। आखा ने फरमाया तीन काम करे औरत के लिए मैं जन्नत की जमानत देता हूं, अल्लाह की इबादत कर ले, नमाज पढ़ ले, रोजा रख ले और अपने खादिम की इताअत करे, उसके माल की हिफाजत करे, उसके माल की हिफाजत। आका ने इन तीन कामों की जिम्मेदारियां फरमाया। अल्लाह की छोटी बड़ी इबादत ये पहले की तरह रात रात खड़े होकर तहज्जुद पढ़ना, जिक्र करना, तिलावत नहीं, वक्त नमाजें पढ़ी और शौहर की इताअत कर ली, और इताअत में तस्लीम करते हुए आपने फरमाया उसके माल की हिफाजत की, माल की हिफाजत तो मर्द किया करता है, यहां करो अपने नाम पर ये तक डालता है, ये क्या फिक्रा करता है, तो माल की हिफाजत क्या मतलब, मर्द की कमाई के मुताबिक अपने आप को इतना फ्लेक्सिबल बनाए, अपने आप को इतना उसके मौजूद और मुनासिब बनाए कि मर्द को एहसास ना हो कि बीवी और घर हमारे लिए बोझ है, जो आए से उसी का इजहार करे, ऐसी एक्टिंग करे, ऐसी जिंदगी गुजारे कि मर्द ये समझे कि हम मुझे मजीद दुनिया का कुत्ता बनने की जरूरत नहीं, मजीद लोगों को धोखा देने सिद्ध में मुलवत होने लोन देने की जरूरत नहीं, मेरी बेगम मेरी कमाई से खुश है, औलाद को अच्छी तरह उसमें टाल रही है और परवरिश कर रही है, ये तासुर ये इंप्रेशन दे और उसकी जिम्मेदारी है। सरवर कौन है आका इब आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कायनात में आपसे कीमती कोई इंसान है, अल्लाह ने कलिमे तैयबा में अपने नाम के साथ आका का नाम लिया है, देखो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह को आपकी दादे गिरामी इतनी पसंद, कितनी पसंद अल्लाह ने अपने नाम के साथ अपने महबूब का नाम शुरू किया, कहा
चौदह साल नहीं, हजार साल नहीं, लाखों साल नहीं, अल्लाह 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 करते रहो और तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह ना पढ़ो तो जहन्नम में जाओगे। और हजारों साल तुमने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा और मौत से पहले एक मरतबा मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़े, जन्नत में चले गए। ये आपके नाम, आपका मकाम, आपका दर्जा है। अल्लाह ने आपके नाम को अपने नाम के साथ जोड़ा, आपका मकाम इतना बुलंद, इतना बुलंद, इतना बुलंद, इतना बुलंद किया कि अपने नाम के साथ अल्लाह ने आपका नाम लगा दिया। तो आपकी जिंदगी के जिम्मेदार कौन हुए? माँ बाप हुए, आपके मुल्क वाले हुए, आपके कबीले वाले हुए, आपके खानदान वाले हुए। कौन नबी की जिंदगी के नफा नुकसान का वाले? अल्लाह। या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैक मिन रब्बिक, अल्लाह की तरफ से जो बात आए पहुंचा दो। इन लम तफअल फमा बल्लगता रिसालता, अगर तुमने बात नहीं पहुंचाई तो तुमने नबुव्वत का हक अदा नहीं किया। अल्लाहु यातीमु कादिनन्नास, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा। लोग गालियां देंगे, अल्लाह उसकी तरबीत करेगा। वमा हुवा बिकौली शायर, लोगों ने शायर कहा, अल्लाह ने जवाब दिया। वमा हुवा बिकौली शायर, लोगों ने कहा तुम काहिन हो। वला बिकौली काहिन, कहा अल्लाह ने कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काहिन नहीं है। जिम्मेदारी ले ली, गालियां देंगे, अल्लाह डिफेंस करेंगे, जंग होगी, अल्लाह फरिश्तों को भेजकर इन काफिरों के मुंह पर तालिक जो है उनकी तालिक लगाएंगे। अल्लाह ने जिम्मेदारी ली और बहुत सताया तो अल्लाह ने कहा नून वल्कलम वमा यस्तुरून मा अंता बिनिमत रब्बिका लमजनून व इन्ना लका लअजरन गैर ममनून व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, तुम्हें बहुत बड़ा अजर दिया जाएगा और तुम अल्लाह के इतने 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 बुलंद मरतबे पर पाए हो कि दुनिया के कबीले और दुनिया के थूकने वाले और दुनिया के कार्टून बनाने वाले तुम्हारी तरफ थूकेंगे भी। जो थूक और वो चप्पल वो गंदगी लौट कर उनके मुंह पर दिख जाएगी। इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको कौसर इनायत की, शुक्राने में नमाज पढ़ो, कुर्बानी दो। इन्ना जानिका हुवल अबतर, तेरा दुश्मन का नामो निशान खत्म करना हमारी जिम्मेदारी। मुसलमानों तुमने भेजा नहीं दिया बुश को खत्म करने का, टोनी ब्लेयर को खत्म करने का, बर्तानिया अमेरिका और इसराइली कुत्तों की तारीखों को खत्म करने का, बैतुल मस्जिद के खातिर और बाबरी मस्जिद के ढाने का काम जियो ने किया, उनको खत्म करने की जिम्मेदारी मेरे और तुम्हारे कांधे पर नहीं, रब कायनात ने पहले ही कर दिया। इन शानिया का हुवल अबतर, अरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके आपके मानने वालों का वजूद हम खत्म करके रख देंगे, जलाकर हम उनको खत्म कर देंगे। कौन से आप ख्याल में आएंगे? तो वकील मुर्गी को जुमा करने के बाद मुर्गी फड़फड़ाती है, बस ये फड़फड़ा रहे हैं, अनकरीब इनकी मौत हो जाएगी। इस्लामी मुमलकत हिंदुस्तान से 60 किलोमीटर के साथ लेकर आती है। अब काफिरों की ज्यादा खैर नहीं, मुश्रिकों की ज्यादा खैर नहीं, चैटन परस्त और जमहूरियत और सेकुलरिज्म का नशे में मस्त और सेकुलरिज्म और जमहूरियत के गीत गाने वाले ज्यादा दिन नहीं। आका ने फरमाया गज़वे हिंद की बचाई थी और वो गज़वे हिंद का दर्द अब रुक चुका है हिंदुस्तान के जो है सिर्फ जो है 60 किलोमीटर के फासले पर। अब वो दर्द फलेगा, फूलेगा और इससे सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर के तीर निकलेंगे, तलवार निकलेंगे, बम बरसेंगे। कुफ्र का वजूद, कुफ्र का नामो निशान, शिर्क का वजूद और मुशरिकों का नामो निशान अल्लाह खत्म करके रहेंगे। हमें कोई फिक्र करने की, परेशान होने की, गमजदा होने की जरूरत नहीं। इन्ना चानिया का वो अक्सर तेरे दुश्मनों का नामो निशान हम खत्म करते रहेंगे। कार्टून कोई बनाए, कोई औरत के जिस्म पर कुरान लिखे, कोई नबी के नाम पर फिल्म बनाए तो हिंद करे, कुरान के ऊपर गोली चलाए, इन निशानियों का फिल्म अक्सर। एक मरतबा वीडियो में आने का खर्चा कितना होता है? एक आदमी वीडियो की फिल्म बनाए, चलो 500 रुपया,
चलो 1000 रुपया, एक मरतबा तुम मुजाहिद हो, एक मरतबा तुम दीन से आलमबरदार हो, एक मरतबा तुम एलाए कलीमतुल्लाह का झंडा बुलंद करने वालों, 1000 रुपये देकर, $3, $50 देकर एक वीडियो क्लिप बनाओ, तुम्हारे दुश्मनों के अरबों खरबों डॉलर हम बर्बाद करते रहते हैं। वीडियो क्लिप जारी की है अयमन अज़वाहिर ने, मुन्ना उमर ने, वो जो है आधी आंख वाले ने, आधे पैर वालों ने एक पैगाम दिया है, सारी दुनिया के एयरपोर्ट को अलर्ट कर दिया गया, मिलिट्री लगा दी गई, गन दे दिए गए, जासूसी तैयारे हवाओं में उड़ने लगे, एक तैयारे का एक घंटे का खर्चा कितना आता है, सारी दुनिया के तैयारों का, सारी दुनिया के अंदर जासूसी निजाम का, सारी दुनिया की मिलिट्री का, कहा कितनी कीमत हमने दुनिया में तुम्हारी लगाई तो आखिरत में तुम्हारी कितनी कीमत नहीं होगी, 100 रुपये खर्च कर एक पैगाम देते हो तो तुम्हारे दुश्मन के अरब खरब डॉलर खर्च करवाकर इन नशानिया का फूल अक्सर हम तुम्हारे दुश्मनों के नाम निशान को खत्म कर देंगे और उनको खौफ और डर का आजाद मुसलत कर देंगे। अल्लाह अकबर, उसामा बढ़कर से साफ निकल गया, मुजाहिदीन दाढ़ी पगड़ी मदरसा मस्जिद कुरान जिहाद ये वो काम करेगा जो उनके जंदूक तैयारे वो काम नहीं करेंगे। सुन्नत का दामन पकड़ करके देखो, कुरान पढ़ा करके देखो, आहा की सुन्नतों पर आकर देखो, एक सुभान अल्लाह उनके हजारों जंदूक तैयारों का मुकाबला करेंगे, एक अल्हम्दुलिल्लाह एक अल्लाह अकबर लाखों बारूद के दम से ज्यादा ये काम करेंगे जिन्होंने तखला अपनाया। एक मरतबा आते हैं वो अखबार में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर एक पैगाम देते हैं तो शैतान का पेशाब खता हो जाता है, दुश्मनों ने इस्लाम कमजोर बिक जाता है और डर जाते हैं सहम जाते हैं। आप ओबामा के खत्म के एक मेल भेजे और सेंडर ने नाम लिखे परम मुल्ला उमर दूसरी पे मुल्ला उमर तो नहीं लिख रहे हैं, उसामा नहीं लिख रहे हैं, तालिबान और जैश मोहम्मद नहीं लिख रहा है, फर्जी तौर पर लिखे एक झूठा मेल मुल्ला उमर के नाम से, उसामा के नाम से, जैश मोहम्मद के नाम से, तालिबान के नाम से एक पगड़ी और एक दाढ़ी की फर्जी तस्वीर बनाकर भेजे, फिर देखें कि क्या हालत होती है इन दुश्मन चारिया का फोन लगकर है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप और आपकी उम्मत के दुश्मनों को मिटाना सबसे अच्छी चाहिए, हमारा काम तुम अपना काम करो, दाढ़ी रखो, सुन्नतों पर अमल करो, ये हीरो औरतों की जिंदगी क्यों बताते हो। शायर ने पूछा वजू करते हुए मर्द दाढ़ी में खिलाल करता है, खिलाल किसको कहते हैं, यानी इन्हें दाढ़ी रखी ये दाढ़ी के सारे बाल भिगाना वजू में मुझे फर्ज नहीं है, उंगलियों को भिगाकर ऐसे ऐसे कर लिया यानी उंगलियों को दाढ़ी के बालों में डाल लिया तो मेरा वजू हो गया। खसखसी हिजड़ों की दाढ़ी रखने वाला, खसखसी दाढ़ी दाढ़ी ही नहीं है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में काफिर दाढ़ी रखा करता था, मुशरिक दाढ़ी रखा करता था, अबू जहल के दाढ़ी थी, अबू लहब के दाढ़ी थी, अब्दुल्ला इब्ने उबैय इब्ने सलूम की दाढ़ी थी, मुनाफिकों की दाढ़ी थी, यहूद की दाढ़ी थी, नसारा की दाढ़ी थी, फिर दाढ़ी का जिक्र क्यों आया। अल्फाज गौर करें, वा कुल्लुहा दाढ़ी रखने पर किसी हिजड़े को एतराज ही नहीं था, जो मरता हुआ दाढ़ी रखता था वो कोई हिजड़ा होगा जिसकी शर्मगा नहीं होगी, औरत की तरह शर्मगा पेशाब करने वाला हिजड़े का बच्चा खसखसी दाढ़ी रखता होगा, ये अल्फाज दाढ़ी रखने के नहीं है कि मुसलमानों तुम दाढ़ी रखो, यार कुत्तों के जमाने में, अमेरिका के जमाने में, बरतानिया ब्रिटिश के दौर में मुन्ना को कहना पड़ रहा है दाढ़ी रखो, हनीफ के अल्फाज है वासुल्लोहा दाढ़ी को बढ़ाओ दाढ़ी को बढ़ाओ। असल में उस जमाने में सारी दुनिया का मर्द दाढ़ी रखता था, ईरान के लोग दाढ़ी को रखते थे, उनको भी दाढ़ी मुंडाकर अपने आप को औरत साबित करने की जरूरत और हिम्मत नहीं थी, वो भी दाढ़ी रखते थे, खच्चर की दाढ़ी रखते थे, आज के कुछ बूढ़ों की तरह बरतानिया का झूठा चाट कर हरामजादे यहां आकर मस्जिदों में पसाद करने वाले कलीलों की तरह दाढ़ी खच्चकी रखते थे, बीवी का लायक नहीं और खबर खुद चुकी, बाजार में कफन आ गया, हरामजादगी नहीं गई तेरी, फिर
बुढ़ापे में भी देखा सही दाई इस बुढ़ापे में दाढ़ी हो जाता है। दाढ़ी मनाने का नहीं, वाह कुल्लोहा ईरान के लोग आप ही परत पाओ सही दाई रखते थे। तुम दाढ़ी को एक मुट्ठी बराबर रखो, दाढ़ी बढ़ाने का हुक्म है, दाढ़ी रखना नहीं। दाढ़ी तो हर मर्द रखता है, जो मुंडापा है एक नंबर का हिजड़ा होने का ऐलान करता है, मुहल्लत होने का ऐलान करता है, खटखटी रखता है, वो आर्थिक परत कौन से ईरानी कौन से ताल्लुक रखने का वो दावा करता है। पूरे हदीस के अनुसार वाकुल लोहा दाढ़ी बढ़ाओ, दाढ़ी बढ़ाओ, रखना नहीं रखना सवाल नहीं। निकली यदि अब्दुल्ला इब्ने तमी अब्दुल्ला इब्ने सबा अबू जहल अबू लहब उतबा सीबा कुफार मक्का सुल्तान मक्का मुनाफिकी सब दाढ़ी रखा करते थे। वारे मुसलमान कितनी हिम्मत, काफिर दाढ़ी रखे, मुशरिक दाढ़ी रखे, यहूद दाढ़ी रखे, नसारा दाढ़ी रखे, और पीरों कहे मुशरिको काफिरो तुम्हें नबी की दुश्मनी करना ही आया। देखो नबी की दुश्मनी का एक तरीका ये भी है कि नबी के चेहरे को मुड़ाकर पेशाब के नाली में डालकर नबी के मुंह पर थूक कर ये कहो कि मोहम्मद तुम्हारा चेहरा पसंद नहीं, तुम विदेह का चेहरा हमें पसंद है। ये ऐलान करता है आज का कमीना दाढ़ी मोड़ा। तो पूछा किसी ने कि मर्द तो दाढ़ी में ऐलान किया करता है, दाढ़ी मुड़े के दाढ़ी नहीं, कटकटी वाले के बारीक बाल वो क्या। मैंने कहा कि उसके लिए औरत का मसला है कि औरत की तरफ ना चेहरा धोए। अब दाढ़ी नहीं तो क्या हुआ, औरत औरत की तरफ का चेहरा धोना पड़ेगा। कटकटी दाढ़ी वाले के एक बाल भी सूखा रह जाएगा उसका वजू नहीं होगा, नहीं होगा। और मुट्ठी भर दाढ़ी रखने वाला पूरे बाल सूखे रहे खिलाल किया जो एक बाल उत्तर हो गए तो उसका वजू हो गया। इस शरीयत का मसला है। अहम तरीन मसाइल के अंदर ये कोताही बेहाल मैं ये अर्ज कर रहा था। अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह को जब इतने पसंदीदा है, पहली वही जब आई, पहला कलाम पाक का कलाम पाक की पहली आयत जब नाजिल हुई आकाए आलम सल्लम पर, रिवायतों में आता है कड़ाके की सर्दी थी, खतरनाक सर्दी थी। जिन इलाकों में गर्मी ज्यादा होती है उन इलाकों में सर्दी भी ज्यादा हुआ करती है। आप यूपी में देखें, दिल्ली में देखें, खतरनाक दर्जे की गर्मी होती है, और जब सर्दी होती है माइनस डिग्री तक चली जाती है और आदमी कपकपाने लगता है। अभी पिछले हफ्ते पहले वाले हफ्ते हम जो दिल्ली गए थे, यहाँ तो नॉर्मल मौसम एसी चल रहा है, पंखा चल रहा है, और वहाँ साहब आदमी थरथर थरथर काम रहा है। अभी वहाँ सर्दी के आखिरी दिन है और वो सर्दी हमारे लिए नाकाबिले बर्दाश्त। तो मक्कतुल मुकर्रमा में सख्त गर्मी और जब सर्दी पड़ती है तो सख्त सर्दी। सर्दी के आलम में जब पहली वही आई और उस वक्त आपके पसीने छूटने लगे तो कौन सी जात थी जिसने आपके दिल को करार दिया, कौन सी जात थी जिसने आपकी बेचैनी को दूर किया। वक्त खत्म हो रहा है, हम अगली जुमा आपको बताएंगे कि एक औरत अपने शौहर के लिए हजरत खुदैबतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बनकर कैसे सहारा बनी। मैंने उन्हीं का जुमा अर्ज किया था कि जो अल्लाह के नेक बंदे हुआ करते हैं अल्लाह ताला उन्हें दुनिया ही में जन्नत के मजे और मौत के बाद खबर को अल्लाह ताला जन्नत की खिड़की खोल कर जन्नत के मजे खबर में देने लगते हैं। मौलाना मंजूर रहमत नोमानी रहमतुल्लाह अलैह एक तो हिंदुस्तान के लखनऊ के हैं, मौलाना मंजूर नोमानी ये इनकी बात नहीं, पाकिस्तान के इलाके में भी एक मंजूर नोमानी हैं, बड़े अल्लाह वाले हैं। 4.5 साल पहले हजरत का इंतकाल हो गया, इजामी शहादत आपने नोट किया। आपके बाद मैंने कहा था कि आपको एक जन्नती खबर ले जाएंगे, उनकी कब्रिस्तान में हजरत के खानदान के कबीले के या हजरत के मुरीदीन और मुतवस्सिरीन में किसी का इंतकाल हुआ तो चुनाचे उमूमन ये कोशिश की जाती है कि आदमी अपने पीरो मुर्शिद या किसी अल्लाह वाले के कब्र के करीब अपनी मजार बनाने की फिक्र करता है। तो चुनाचे मुरीद साहेब की कब्र खोदने के लिए जब हजरत मंजूर नोमानी रहमतुल्लाह अलैह के मजार अंदर के पास वहाँ एक कब्र खोदने के लिए गड्ढा खोदा जा रहा था, कब्र खोदने वाले ने बदकिस्मती से चूक कर कुल्हाड़ी का और उस जो है लोहे का एक मार हजरत की कब्र अक्सर पर लग गया, वहाँ सुराख पड़ गया। अचानक लोगों ने महसूस किया कि पूरी फिजा मुअत्तर हो चुकी है और कोई फूलों की बर्दाश्त कर रहा है और खुशबू की बर्दाश्त कर रहा है।
एक ने दूसरे से, दूसरे ने तीसरे से, तीसरे ने चौथे से पूछा, फिर क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, बता दी, हमने तो इतना नहीं लगाया, हमने तो कुछ नहीं किया। बहुत देखा कि खबर के अंदर एक सुराग पड़ गया। अब वो तो जान कर देखा, फरमाते हैं कि बिल्कुल सफेद कफन ऐसा सादा जैसे हजरत को अभी पहना कर खबर के अंदर रखा गया हो, और ऐसा नूरानी माहौल खबर के अंदर, देखने वाले भी कुछ नसीब और जिसको दिखाया गया वो भी कुछ नसीब। उलमा से मशवरा किया गया, कहा कि फौरन इस सुराग को बंद कर दो, अल्लाह को ये बताना था, अल्लाह वाले दुनिया में अगर कुछ जो है आजमाई और सबर की जिंदगी गुजार लेते हैं, अल्लाह उनके कब्रों को ऐसे रोशन करता है, ऐसे मुअत्तर करता है, और ऐसे अल्लाह उनके कब्र के अंदर जन्नत की खिड़की को खोलता है। एक तरफ अल्लाह वालों की ऐसी जिंदगी और दूसरी तरफ बदमाश दुनिया में संगती, दुनिया में परेशानी, दुनिया में मान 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 मईसत मेरे और देश और जोर की पूजा, और खबर में जाने के बाद फिटना। और असल में ये मसला है कि आका ने फरमाया क़यामत के करीब दज्जाल आएगा, और गजल के माने फ्रेब के, और गजल के माने मकर के, और गजल के माने धोखे के। दज्जाल क्या आ चुका है? क्या दज्जाल उम्मत को अपने फ्रेब के जाल में फंसा चुका है? क्या दज्जाल झूठी जन्नत में अल्लाह की मखलूक को दाखिल कर चुका है? क्या दज्जाल अपने ना मानने वाले मुजाहिदीन और दीन इस्लाम के सिपाहियों को जहन्नम में डाल चुका है? हदीस पाक में सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही मानों में दज्जाल को बताया है। दज्जाल क्या है, कहां से आएगा, आ चुका है या नहीं आया, या आएगा तो उसकी शक्ल सूरत क्या होगी, कारनामे क्या होंगे? हदीस के आईने में दज्जाल का चेहरा इंशाअल्लाह अगली जगह हम बताएंगे। और साथ साथ ये भी बताएंगे, एक बीवी अपने शौहर के लिए आबे हयात, और एक बीवी अपने शौहर के लिए सुन्न काफिल जहर हिलाई कैसे बन सकती है? अल्लाह से दुआ है अल्लाह तबारक ताला औरतों की इस्लाह फरमाए। अल्लाह ताला हमारी माशरत और हमारी मईसत और हमारे घरेलू जिंदगी को भी अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और बहन फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जैसा हमारे घरानों को बनाए। आमीन। वाक़दाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।